आज हम सबका बैठे बैठे मन किया पॉपकॉर्न खाने का, तो हमने कहा चलो पॉपकॉर्न बनाते हैं। पॉपकॉर्न बनाने पहुंचे तो माइक्रोवेव ही ख़राब था, तो हमने सोचा माइक्रोवेव वाले पॉपकॉर्न को कुकर में ट्राई करते हैं, एक्सपेरिमेंट भी हो जाएगा। और ये एक्सपेरिमेंट हमारा काफ़ी सक्सेसफुल रहा। पॉपकॉर्न काफ़ी सही बन गए हमारे। पॉपकॉर्न हमारे बन के तैयार है। अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारी बारबेक्यू सीजनिंग, जो पैकेट के साथ ही आती है। एंड ट्रस्ट मी, दिस इज़ सुपर एडिक्टिव एंड वेरी डिलिशियस। मैं तो बहुत ही ज़्यादा फ़ैन हूँ इस बारबेक्यू फ्लेवर पॉपकॉर्न की। आप सीजनिंग ऐड करके अच्छे से पॉपकॉर्न में ऊपर नीचे मिक्स कर लो। उसके बाद एंजॉय विथ योर कॉफ़ी, टी, व्हाटएवर यू लाइक। और नए हो तो सब्सक्राइब करना।